कट के लाए जी सुच लाओ जी बलेरो भाई पिकअप सुच लाए तो आवाज करके मोटर आवाज कट दो जी टैंकी चलाए तो आवाज मोटर के प्रॉब्लम चेक कर दे खोल के टैंकी होना पानियां लोगों दब के ना फिर ₹2 वैसे मिट्टी का जाऊँगा के देखो 3 नंबर ही कर दो करी और ले नहीं जल्दी उधरों प्रोटेक्ट दी इधरों रह गई बस सही गल है कड़ा नोया कड़ा क्या
नहीं गए थे कि पुट्ठी पा दी अपनी ओए पागल हो रहा तू यार फोटो खिंचना यार फोटो का एवं भी पता चल रहा है फोटो का चक्कर चलो तो कह देंगे यार पहले ही पानी कट बार नहीं भैया रोटे चक लिया डीजल कैमरा चक लिया छोटी है बड़ी है ये तो नवी पाई जाती है मोटर वैसे गड्डी करके रीजन होती होनी कली चौक हो रही ताइयां नहीं आवाज कर रही जिम्मे काली हो रही है ना पानी है ये सारा पानी ताई का मोटर आवाज कर रही है जी एक पानी वाला पेचकस ना खोल इहदे कलंप साइड तो इनू ओपन कर इत्थों आ चीज़ ना करी ओपन देखिए हल्के हल्के बस इधर भी कर हाला ऊपर चक ऊपर चक माड़ा जा ऊपर चक के रख उत्ते बड़ा हूँ कड्डो खिचो खिचो आ लोग फिर तो नहीं अड़ गया ना अड़िया नहीं चलो खिच लो पेचकस ना कर लो यार आ पेचकस ना कर चल चल देखो इधर ओए ना आ लो ला ऊपर चक थलो कपड़ों खिंच के रखा खिच अंदरों भी खिच चल खिच ला कपड़ों खिचो बाहर में तो यार इतना टाइम थोड़ा लग गया फिल्टर लग रहा है जाम हो रही है मतलब चलाई जाएगी ऑटोमेटिक चल पड़ती है चलावा किवें गड्डी दा भांडा लिया होया डीजल सारा कट के ना टैंकी धोईए वो सामने कचरा सारा है पानी हुआ एक तरह का देखो सारा कचरा ये करके सारी गड्डी चौक हो रही है आई मोटा आवाज करके रोटी सोचना तो गूंदी है पानी सारी पानी है डीजल है देखना पैना साफ करनी पैनी फिर होगी आवाज सैट सारियां अंदरों भी धो दो अच्छा जी अंदर चंगी तरह बना दो नवी कर दो कचरा कचरा कर देंगे डीजल लेके नहीं चक यार कितने हो गया काम चक लिया चंगी तरह की यार पहला करता है
आगे करते हैं पानी का लो ये डीजल पाता हूँ पानी में एन ओके होगी साफ करिए बताऊँ लो ये करिए फिट टैंकी मेरा बलैरो एक खड़ी है अगे मिसिंग कर रही है जी सैटिंग होगी बस करते फिट एक आ खड़ी है लग गया टैंकी तो बाद शो हो रहा सी बदल के फिर दस दें ये भी पानी आया डीजल फिल्टर की कप पूरा पानी ना भरया हुआ अजे टाइम आना गड्डी फिर फिट हो गया फिल्टर करिए फिट हूँ करिए स्टार्ट ला सुच फिर देखिए टैंकी आवाज़ तो नहीं करती जिवें पहला करती थी लाती बस ठीक है नॉर्मल है इन्नी का कर दे एक बारी और ला कट के लै वीरे कर स्टार्ट गड्डी स्टार्ट करो
ਟੁੱਟ ਰਹੇ ਸੀ। ਓਕੇ ਆ ਰੇਸ ਰੂਸ ਦੇ ਕੇ